Hello friends, welcome back to my education channel. We are reading the 5th class Tulip English books only for reading chapter is Sound of Thunder. I have already explained the first two pages of this chapter in my previous video and today we are going to understand the third and last page. So let's start. Friends, हम 5th class Tulip English book का only for reading chapter is Sound of Thunder पढ़ने जा रहे हैं. हमने इस चैप्टर के फर्स्ट टू पेजेस को समझ लिया है एंड टुडे वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड द थर्ड पेज. आज हम थर्ड पेज को समझेंगे. सो लेट्स स्टार्ट. आई सी सेड एकल्स देन इट वुडंट पे फॉर अस टू टच द ग्रास. तो मैंने कहा आई सी, ठीक है मुझे समझ में आ गया. देन इट वुडंट पे फॉर अस टू टच द ग्रास. तो फिर अगर हम ग्रास को टच करेंगे तो हमें कुछ फायदा नहीं होगा. करेक्ट. ए लिटिल एरर हियर वुड मल्टीप्लाई इन 60 मिलियन ईयर्स. क्योंकि अगर आप यहां थोड़ी सी भी गलती करते हैं तो आगे 60 मिलियन ईयर्स और हैं और छोटी सी गलती बहुत भारी पड़ सकती है. दिस मशीन दिस पाथ योर क्लोथिंग एंड बॉडीज वर स्टरलाइज्ड बिफोर द जर्नी. ये इस मशीन को, इस पाथ को, इस रास्ते को, तुम्हारी क्लोथिंग को, कपड़ों को और बॉडीज को स्टरलाइज किया गया है जर्नी से पहले. We wear these oxygen helmets so we can't introduce our bacteria into an ancient atmosphere. और हम ये ऑक्सीजन हेलमेट्स इसीलिए पहने हुए हैं कि हमारे जो बैक्टीरिया हैं वो इस एंशिएंट एटमॉस्फेयर में ना आ जाएं और इसे डिस्ट्रॉय ना कर दें. आप जानते ही हैं कि जब भी कोई ऑपरेशन किया जाता है तो जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उन्हें स्टरलाइज किया जाता है, उन्हें सॉल्यूशन वगैरह में डाला जाता है जिससे कि वो बैक्टीरिया फ्री हो जाएं. हाउ डू वी नो विच एनिमल्स टू शूट. हमें कैसे पता चलेगा कि किस एनिमल को शूट करना है. दे आर मार्क्ड विद रेड पेंट सेड ट्रेविस. ट्रेविस कहता है कि वो रेड पेंट से मार्क किए गए हैं, उन पर रेड पेंट लगाया गया है मार्क करने के लिए. दे वर रेडी टू लीव द मशीन. और वो मशीन को छोड़ने के लिए तैयारी हो रहे थे. द जंगल वॉज हाई एंड क्वाइट ब्रॉड. जो जंगल था वो काफी ऊंचा था और काफी ब्रॉड था, काफी फैला हुआ था. देयर वर टेरोडैक्टल्स एंड जायंट बैट्स रोरिंग. वहां पर टेरोडैक्टल्स थे और जायंट बड़े बड़े बैट्स शोर कर रहे थे, मींस घूम रहे थे. एकल्स बैलेंस्ड ऑन द नैरो पाथ एम्ड हिज राइफल प्लेफुली. एकल्स उस नैरो पाथ पे, उस सकरी जगह पर बैलेंसिंग करता है और अपनी राइफल को प्लेफुली एम करता है, मींस वो सिर्फ दिखाता है कि वो किसी को शूट करने जा रहा है. स्टॉप दैट सेड ट्रेविस, डोंट इवन एम फॉर फन. ट्रेविस कहता है कि इसे बंद करो, इफ योर गन शुड गो ऑफ. और मस्ती के लिए भी ऐसा बिल्कुल मत करो क्योंकि अगर ऐसा हुआ कि तुम्हारी गन चल गई तो फिर आगे परेशानी खड़ी हो सकती है. Pterodactyl is also an animal that is found in ancient time. Pterodactyl एक एनिमल है जो कि एंशिएंट टाइम में मिलता था. Where is our Tyrannosaurus? और टायरेनोसोरस एक बड़ा सा डायनासोर है. एकल्स पूछता है कि टायरेनोसोरस कहाँ है. Up ahead, we will see him in 60 seconds. वो आगे ही है और 60 seconds में वो हमें दिख जाएगा. Look for the red paint. और सभी रेड पेंट को खोजेंगे, उसे देख के शूट करेंगे. Don't shoot till we give the word. और तब तक शूटिंग नहीं करनी है, तब तक किसी को शूट नहीं करना है जब तक कि मेरी परमिशन ना हो. स्टे ऑन द पाथ, स्टे ऑन द पाथ. सभी पाथ पे ही रहें, रास्ते में ही रहें. आई हैव हंटेड टाइगर, वाइल्ड बोर, बफेलो, एलिफेंट, बट दिस इज इट सेड एकल्स. आई एम शेकिंग लाइक ए किड. मैंने टाइगर को हंट किया है, वाइल्ड बोर को, बफेलो को, एलिफेंट को, सभी को हंट किया है, सभी का शिकार किया है. लेकिन एकल्स कहता है कि अभी मैं एक किड जैसा शेक कर रहा हूं, कांप रहा हूं. सडनली ऑल साउंड चीज्ड साइलेंस. सडनली एकदम से सारा साउंड रुक जाता है, साइलेंस हो जाता है. ए साउंड ऑफ थंडर आउट ऑफ द मिस्ट केम टायरेनोसोरस रेक्स. और एकदम से टायरेनोसोरस रेक्स प्रकट होता है. इट केम ऑन ग्रेट स्ट्राइडिंग लेग्स. वो बड़ी बड़ी टांगों पर खड़ा हुआ है और आ रहा है. इट टावर्ड 30 feet above the trees. और वो 30 feet ट्रीज के ऊपर लंबा है, मीन्स वो 30 feet लंबा दिखाई देता है. इट्स माउथ शोड टीथ लाइक डैगर्स. उसका जो माउथ है
उसमें जो टीथ है वो डैगर जैसे हैं, मीन्स बड़ी बड़ी जो कटारें होती हैं उन जैसे हैं, चाकुओं जैसे हैं। इट्स आईज शोड हंगर, उसकी जो आईज हैं उसमें हंगर दिखाई देती है, मीन्स अगर उसे भोजन मिले तो वो खा सकता है। माई गॉड, एकल्स सेड, एकल्स कहता है माई गॉड, इट कुड रीच अप एंड ग्रैब द मून। ऐसा लगता है कि ये तो मून को भी अपनी रेंज में ले सकता है, ये इतना बड़ा है। इट कांट बी किल्ड, इसे तो नहीं मारा जा सकता। एकल्स प्रोनाउंस्ड क्वाइटली, एकल्स क्वाइटली धीरे से इस बात को कहता है। देयर कुड बी नो आर्ग्यूमेंट, वी वर फूल्स टू कम, कोई आर्ग्यूमेंट नहीं हो सकता, हम फूल्स थे, हम मूर्ख थे जो कि यहां आए। दिस इज इम्पॉसिबल, ये इम्पॉसिबल है। टर्न अराउंड कमांडेड ट्रेविस, ट्रेविस कहता है कि टर्न अराउंड, पीछे मुड़ जाओ। वॉक क्वाइटली टू द मशीन, वी विल रीमेट हाफ योर फी, क्वाइटली मशीन की तरफ मूव करो और हम तुम्हारी आधी फीस रीमेट कर देंगे, मीन्स माफ कर देंगे। So friends, this is the end of the chapter. I hope you have liked this chapter very much. If you have liked it, please don't forget to like, share and subscribe the channel, and also don't forget to press the bell icon so that you can get the notifications of the latest videos uploaded by me from time to time. I will come up with another video very soon. Till then, it's bye bye.